Today I will discuss about the topic is adverse drug reactions, ADR. ADR means adverse drug reaction के बारे में हम लोग आज discuss करेंगे. First of all, learning objectives. Upon completion of this topic, the student should be able to definition of adverse drug reactions, classification of adverse drug reactions, dose related adverse drug reactions, non-dose related adverse drug reactions, factors predisposing to adverse drug reactions, preventions of adverse drug reactions, and last one is clinical manifestations of adverse drug reactions. ये सभी टॉपिक्स जो हम लोग इस टॉपिक इस चैप्टर के अंदर कवर करेंगे. नेक्स्ट वन लर्निंग आउटकम्स लाइक नीड्स ऑफ एडीआर, एडीआर रिलेटेड टू डिफरेंट डिजीज, फार्माकोकाइनेटिक एंड जेनेटिक कंसिडरेशन ऑफ एडवर्स ड्रग रिएक्शंस. फर्स्ट ऑफ ऑल डेफिनेशन, एडवर्स ड्रग रिएक्शन की जो डेफिनेशन है अकॉर्डिंग टू WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग, any response to a drug which is noxious, unintended and occurs at dose used in men for prophylaxis and diagnosis or therapy. Noxious, do you know noxious? Anyone koi bata sakta hai noxious kya hota hai? Yes or no? ओके, नॉक्सियस ए फिजिकली हार्मफुल और डिस्ट्रक्टिव टू लिविंग बींग्स. नॉक्सियस वेस्ट नॉक्सियस फॉर्म्स लाइक नॉक्सियस मींस कलरलेस ऑडरलेस एंड इनविजिबल लाइक कार्बन मोनोऑक्साइड्स और डार्क स्ट्रॉन्ग स्मेलिंग एंड ऑब्वियसली लाइक ब्लैक स्मोक फॉर्म्स फायर्स. यहाँ पे जो नॉक्सियस मीन्स है कोई भी ड्रग जो कि कलरलेस है ऑर्डरलेस है इनविजिबल लाइक कार्बन मोनोऑक्साइड्स एंड डार्क स्ट्रॉन्ग स्मेलिंग, तो ये सभी हम लोगों की ड्रग्स जो होती है वो कैसा रेस्पॉन्स देती है? नॉक्सियस एंड अनइंटेंड एंड अकर्स एट डोज यूज्ड इन मेन फॉर प्रोफाइलेक्सिस. प्रोफाइलेक्सिस मींस ट्रीटमेंट्स गिवन और एक्शन टेकन टू प्रिवेंट डिजीज. किसी भी डिजीज को प्रिवेंट करना या टेकिंग करना मींस प्रोफाइलेक्सिस एंड डायग्नोसिस और थेरेपी. Also known as adverse drug reactions. Next one, classification of adverse drug reactions. First one type is adverse drug reaction is dose related adverse drug reactions. Dose related adverse drug reactions हम लोगों के three types की है. First one pharmaceutical variations due to pharmaceutical variations, and second one is pharmacokinetic variations, and third one is pharmacodynamic variations. There are three types of variation related to dose. First one is pharmaceutical variation. Pharmaceutical variation, a variation is a change to the term of marketing authorization. The section provide guidance for making authorizations holders on the regulatory requirements and produce for different types of variations, also known as pharmaceutical variations. And second one is pharmacokinetic variations. What is pharmacokinetic? Anyone koi batayega pharmacokinetic kya hota hai? Anyone? ADM ही सर. Yes, absorption, distribution, metabolism and excretion. तो यहाँ पे pharmacokinetic variations means result from difference between present in the absorption, distribution, metabolism, excretion of the drug. Also known as pharmacokinetic variations. And next one is pharmacodynamic variations. Pharmacodynamic variation, the intensity and duration of a drug action are determined not only by pharmacokinetic process but also by pharmacodynamic process. Agar kisi bhi drug ka
हम लोगों का एक्शन को आइडेंटिफाई करना है तो हम लोग ओनली फार्माकोकाइनेटिक ही नहीं फार्माकोडायनेमिक जो वेरिएशंस है उनके अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं. सेकंड वन टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन ऑफ एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस ऑन द बेसिस ऑफ नॉन डोज रिलेटेड एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस. फर्स्ट वन हम लोगों ने डिस्कस किया डोज रिलेटेड एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस एंड सेकंड वन इज नॉन डोज रिलेटेड एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस. फर्स्ट वन नॉन डोज रिलेटेड एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस के अंदर फर्स्ट वन है इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शंस. इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शंस इज ए रिएक्शन विच अकर्स विच एन ऑर्गेनिज्म फॉर द पर्पस ऑफ डिफेंडिंग अगेंस्ट फॉरेन इन्वेडर्स. अगर कोई भी ऑर्गेनिज्म जो कि हम लोग यूज करते हैं किसी भी फॉरेन इन्वेडर्स के अगेंस्ट डिफेंड मतलब डिफेंस लड़ने के लिए जो यूज लेते हैं इट्स मीन्स इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शंस. एंड नेक्स्ट वन इज प्यूसुडो एलर्जिक रिएक्शंस. प्यूसुडो एलर्जिक रिएक्शंस आर डिफाइंड एज द रिएक्शंस दैट प्रोड्यूस द सम क्लिनिकल सिंड्रोम्स विद एनाफाइलेक्सिस बट आर नॉट इम्यूनोग्लोबुलिन ई मीडिएटर्स IgE एंटीबॉडीज मीडिएटर्स. दीज आर द प्यूसुडो एलर्जिक रिएक्शंस. एंड नेक्स्ट वन इज फार्माकोजेनेटिक वेरिएशन. फार्माकोजेनेटिक वेरिएशंस इन्वॉल्व वेरिएशन इन ड्रग रेस्पॉन्स ड्यू टू द जेनेटिक मेकअप द एक्टिविटी ऑफ ड्रग मेटाबोलाइजिंग एंजाइम्स ऑफ्टन वेरीज वाइडिंग अमंगस्ट हेल्थ पीपल्स मेकिंग मेटाबोलिज्म हेल्थी वेरिएबल्स. दीज आर द फार्माकोजेनेटिक वेरिएशंस. थर्ड वन टाइप ऑफ एडवर्स ड्रग्स रिएक्शन इज लॉन्ग टर्म एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस. थर्ड वन टाइप इज लॉन्ग टर्म एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस. फर्स्ट वन इज अडेप्टिव चेंजेस. यस गोविंद कुमार. स्लाइड शेयर की नहीं थी सर. यस स्लाइड चेंज ही नहीं हो रही थी पहले सर. अभी हो रही है सर. स्लाइड चेंज नहीं हो रही थी पहले. अभी हो रही है. हाँ सर. ओके. थर्ड वन टाइप लॉन्ग टर्म एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस. लॉन्ग टर्म एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस के अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग डिस्कस करते हैं अडेप्टिव चेंजेस. अडेप्टिव चेंजेस की वजह से जो एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस आती हैं. अडेप्टिव ड्रग चेंजेस मीन्स दैट रिक्वायर्स न्यू लर्निंग फॉर प्रॉब्लम्स डेफिनेशंस एंड सॉल्यूशन इम्प्लीमेंटेशंस दैट आर द अडेप्टिव चेंजेस ड्यूरिंग एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस. एंड सेकेंड वन इज रीबाउंड फिनोमिना. रीबाउंड फिनोमिना एंड रीबाउंड इफेक्ट. रीबाउंड फिनोमिना को हम लोग रीबाउंड इफेक्ट भी बोल सकते हैं. इज द इमरजेंसी और रीएमरजेंसी ऑफ सिम्टम्स दैट वी आर आइदर एब्सेंट और कंट्रोल्ड वाइल टेकिंग ए मेडिकेशंस बट अपीयर व्हेन दैट सम मेडिकेशंस इज डिसकंटिन्यूड और रिड्यूस्ड इन डोजिंग. इट्स मीन्स रीबाउंड फिनोमेना. रिप्रोडक्शंस. फोर्थ वन टाइप इज डिलेड एडवर्स ड्रग रिएक्शंस. फर्स्ट वन इज कार्सिनोजेनिक. कार्सिनोजेनिक मीन्स हैविंग आर पोटेंशियल टू कॉज कैंसर. फोर्थ वन इज डिलेड एडवर्स ड्रग रिएक्शंस. इनके अंदर फर्स्ट वन है हम लोगों का कार्सिनोजेनेसिस. कार्सिनोजेनेसिस मीन्स हैविंग आर पोटेंशियल टू कॉज कैंसर जो कि हम लोगों को कैंसर कॉज करती है. सेकेंड वन इज इफेक्ट कंसर्न्ड विद रिप्रोडक्शंस. रिप्रोडक्शंस
इसके अंदर फर्स्ट हम लोगों का इम्पेयर्ड इनफर्टिलिटी. इम्पेयर्ड इनफर्टिलिटी मीन्स हैव डिफिकल्टी गेटिंग प्रेगनेंसी प्रेग्नेंट और केयरिंग प्रेगनेंसी. एंड टेरेटोजेनेसिस. टेरेटोजेनेसिस मीन्स द प्रोसेस बाय विच कॉग्निटियल मेलफॉर्मेशंस आर प्रोड्यूस्ड इन एम्ब्रियो और फीटस. जो प्रोसेस हम लोगों की होती है एम्ब्रियो और फीटस के अंदर वो क्या होती है टेरेटोजेनेसिस फॉर्मेशन होती है. दीज आर दी डिलेड एडवर्स ड्रग रिएक्शंस. नेक्स्ट वन क्लासिफिकेशन ऑफ एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस अकॉर्डिंग टू विल्स एंड ब्राउन. यहाँ पे विल्स एंड ब्राउन क्या है ये साइंटिस्ट है उनके अकॉर्डिंग एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस का जो क्लासिफिकेशन है वो हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं. टाइप फर्स्ट एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस मीन्स ऑग्यूमेंटेड ड्रग्स रिएक्शंस. एंड टाइप बी बिजारे एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस. टाइप सी केमिकल एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस. टाइप डी डिलेड एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस. टाइप ई एग्जिस्ट एंड ऑफ ट्रीटमेंट एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस. एंड टाइप एफ फैमिलियल एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस. एंड टाइप जी जीनोटॉक्सिसिटी एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस. एंड टाइप एच हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस. ड्यू टू हाइपर सेंसिटिविटी एडवर्स ड्रग्स रिएक्शन की वजह से जो हाइपर सेंसिटिविटी हम लोगों को होती है इट्स मीन्स टाइप एच एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस है. एंड टाइप यू एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस मीन्स अनक्लासिफाइड एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस जिनको हम लोग क्लासीफाई नहीं कर सकते. दीज आर द क्लासिफिकेशन ऑफ एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस अकॉर्डिंग टू विल्स एंड ब्राउन. नेक्स्ट वन फर्स्ट वन इज डोज रिलेटेड एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस. डोज रिलेटेड एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस इन विच दिस हैज लीड्स टू द कॉन्सेप्ट्स ऑफ थेरेप्यूटिक इंडेक्स और द टॉक्सिक थेरेप्यूटिक रेशियो. डू यू नो थेरेप्यूटिक इंडेक्स. एनीवन कोई बता सकता है थेरेप्यूटिक इंडेक्स क्या होता है. व्हाट इज थेरेप्यूटिक इंडेक्स. एनीवन व्हाट इज थेरेप्यूटिक इंडेक्स. यस और नो. AUC. Yes. Hello. ADR. Hello. Yes. Yes, Parnav. Sir, ratio of dose divided by ratio of effective dose divided by lethal dose. आपकी आवाज प्रॉपर नहीं आ रही मेरे को. ओके. आपको चाहे. LD 50 upon LD. ओके अपने आप को म्यूट करके रखिए. Therapeutic index means is a quantitative measurement of the relative safety of a drug and comparison of the amount of therapeutic agents that cause the therapeutic effect to the amounts that cause toxicity. जो हम लोगों का quantitative measurement होता है drugs का वो क्या होता है हम लोगों का therapeutic index जो कि उसके अंदर हम लोग identify करते हैं drug की safety को. Next one is this indicate the margin between the therapeutic dose and the toxic dose. This indicate the margin between the therapeutic dose and toxic dose के बीच में जो margin होता है वो क्या होता है हम लोगों का therapeutic ratio. The bigger the ratio the better. And examples of drug with a low toxic therapeutic ratio. कौन कौन सी drugs है जो इनका therapeutic ratio क्या है low है. Like एंटीकोगुलेंट्स ड्रग्स
एंटीकोगुलेंट्स में लाइक वारफेरिन, हेपेरिन, दीज आर दी एंटीकोगुलेंट्स ड्रग्स, एंड हाइपोग्लाइसेमिक ड्रग्स लाइक इंसुलिन, सल्फोनाइड यूरिया, दीज आर दी हाइपोग्लाइसेमिक ड्रग्स, एंड एंटी अरिथमिक ड्रग्स लाइक लिडोकेन, अमीडेरोन, दीज आर दी कैटेगरीज ऑफ ड्रग्स जिनकी हम लोगों का थेरेप्यूटिक रेशियो क्या है, लो है. इट कैन अकर्स बिकॉज ऑफ वेरिएशन इन फार्मास्यूटिकल वेरिएशन, फार्माकोकाइनेटिक वेरिएशन एंड फार्माको डायनेमिक प्रॉपर्टीज ऑफ ड्रग्स. यहाँ पे हम लोगों को जो एंटीकोगुलेंट ड्रग्स हैं, हाइपोग्लाइसेमिक ड्रग्स हैं, एंटी अरिथमिक ड्रग्स हैं, उनके अंदर हम लोगों को वेरिएशन देखने को मिलेगी इन ड्रग्स की. फार्मास्यूटिकल वेरिएशन देखने को मिलेगा, फार्माकोकाइनेटिक उनके एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म एंड एक्सीलरेशन का हम लोगों को एक्सीलरेशन के अंदर वेरिएशंस देखने को मिलेंगे. नेक्स्ट वन फार्मास्यूटिकल वेरिएशन. ADR एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस अकर्स बिकॉज ऑफ अल्टरेशन इन दी सिस्टमिक अवेलेबिलिटी ऑफ ए फॉर्मुलेशन. अगर किसी भी डोजेस फॉर्म की सिस्टमिक अवेलेबिलिटी के अंदर हम लोगों को अल्टरेशन देखने को मिल रहा है, इट्स मींस ड्यू टू दी एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस. जो भी अल्टरेशन हम लोगों को सिस्टमिक अवेलेबिलिटी के ड्यूरिंग देखने को मिलता है, इट्स मींस एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस की वजह से हम लोगों को देखने को मिल रहा है. लाइक फेनिटोइन इंटॉक्सिकेशन, फेनिटोइन जो कि हम लोग एंटी एपिलेप्टिक ड्रग्स है जो कि एपिलेप्सी के अंदर हम लोग यूज लेते हैं, तो वहां पे हम लोगों को एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस देखने को मिलती है. नेक्स्ट वन प्रेजेंस ऑफ ए कंटामिनेंट्स एग्जांपल पायरोजेंस और इवन बैक्टीरिया इन इंट्रावेनस फॉर्मुलेशंस. अगर हम लोग कोई भी इंट्रावेनस फॉर्मुलेशन को यूज करते हैं और उसके अंदर अगर पायरोजेंस या बैक्टीरिया प्रेजेंट रहते हैं तो हम लोगों को क्या कॉज कर सकते हैं, एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस कॉज कर सकते हैं लाइक पायरोजेंस एंड बैक्टीरिया इन इंट्रावेनियस फॉर्मुलेशंस. आउट ऑफ डेट फॉर्मुलेशंस मींस एक्सपायरी डेट फॉर्मुलेशंस. जो कि एक्सपायरी मेडिसिन होती हैं वो हम लोगों को एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस कॉज कर सकती हैं, ADR कॉज कर सकती हैं. बाय द डिग्रेडेशन प्रोडक्ट्स, जो हम लोगों का सॉल्ट रहता है वो क्या हो जाता है आफ्टर एक्सपायरी डेट, आउट ऑफ डेट फॉर्मुलेशन क्या होगा, उसका डिग्रेडेशन हो जाएगा. एंड एग्जाम्पल लाइक outdated tetracycline can cause Fanconi syndrome. जो हम लोगों का tetracycline drug है वो अगर out of date formulation है, मतलब expiry date अगर हम लोग tetracycline को लेते हैं तो हम लोगों को क्या cause होगा, Fanconi syndrome. Anyone कोई बता सकता है Fanconi syndrome में क्या होता है? Anyone? What is Fanconi syndrome? Yes or no? Okay. मैं बता रहा हूँ. Fanconi syndrome is a disorder of the kidney tubes. ये क्या है? Kidney tubes का disorder है. In which certain substance normally absorbed into the bloodstream by the kidney are released into the urine instead. अगर हम लोगों को Fanconi syndrome होता है tetracycline की वजह से तो हम लोगों की जो किडनी की ट्यूब्स होती है वहां से हम लोगों को क्या है, कोई भी सब्सटेंस नॉर्मली एब्जॉर्ब हो जाएगा और वो ब्लड के अंदर हम लोगों को इन्फेक्शन कॉज कर सकता है. नेक्स्ट वन इज फार्माकोकाइनेटिक वेरिएशंस. देयर इज मच वेरिएशन amongst normal individual in the rate of elimination of drug. अगर कोई भी ड्रग का एलिमिनेशन के अंदर हम लोगों किसी भी ड्रग के एलिमिनेशन के अंदर रेट ऑफ एलिमिनेशन के अंदर हम लोगों को वेरिएशन देखने को मिल रहा है कंपेयर टू नॉर्मल, इट्स मींस फार्माकोकाइनेटिक एडवर्स ड्रग्स रिएक्शंस कॉज हो सकती है. दिस वेरिएशन इज मोस्ट मार्क फॉर ड्रग दैट आर क्लियर्ड बाय हेपेटिक मेटाबॉलिज्म. अगर किसी भी
ड्रग्स का फार्माकोकाइनेटिक वेरिएशन हम लोगों को देखने को मिलता है बॉडी के अंदर, तो वो हम लोगों का कौन से मेटाबॉलिज्म से क्लियर होगा? बाय हेपेटिक मेटाबॉलिज्म, एंड इट इज डिटरमाइंड बाय सेवरल फैक्टर्स विच मे बी जेनेटिक, एनवायरमेंटल, हेपेटिक। जहां पे हम लोगों को फार्माकोकाइनेटिक वेरिएशंस देखने को मिलते हैं तो हम उनको डिटरमाइन करेंगे बाय दी सेवरल फैक्टर्स लाइक जेनेटिक फैक्टर्स, एनवायरमेंटल फैक्टर्स एंड हेपेटिक फैक्टर्स। फर्स्ट वन इज जेनेटिक फैक्टर्स। जेनेटिक फैक्टर्स के अंदर हम लोग क्या क्या चीज देखते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल एसिटाइलेशन, ऑक्सीडेशन, सक्सिनाइकोलिन हाइड्रोलाइसिस, these are the genetic factors. First one, acetylation, in which acetylation depending on genetic individuals are fast and slow acetylators. Acetylation के अंदर हम लोगों को क्या होगा कि जो genetically जो depending रहती है individual acetylations का, वो क्या होगा? Fast and slow acetylators हम लोगों को देखने को मिलेगा. Example, isoniazid drugs, hydralazin, procainamides, dapsones and some sulfonamides. यहाँ पे जो isoniazid drug है, hydralazin drug है, procainamides, dapsones and sulfonamides. These drugs क्या है? Acetylation के द्वारा क्या होता है? इनका metabolism होता है. And increased incidence of peripheral neuropathy. Increased incidence of peripheral neuropathy is observed in slow acetylators of isoniazid. यहाँ पे हम लोगों को peripheral neuropathy देखने को मिलेगी किसके साथ में? Isoniazid के साथ में. Anyone कोई बता सकता है यहाँ पे peripheral neuropathy को हम लोग कम करने के लिए isoniazid के अंदर कौन सी drugs add करेंगे? isoniazid का जो एक तरीके से यहाँ पे साइड इफेक्ट आ रहा है पेरिफेरल न्यूरोपैथी, उसको हम लोग अवॉइड करने के लिए आइसोनियाजाइड के साथ में क्या देंगे? एनीवन कोई बता सकता है? आप लोगों ने फार्माकोलॉजी पढ़ी है, यस और नो? यस, हेलो सर, आवाज नहीं आ रही आपकी, दोबारा से बोलिए एक बार। क्या बोल रहे हो? पाइरिडॉक्सिन? हेलो, यहाँ पे हम लोग पेरिफेरल न्यूरोपैथी को अवॉइड करने के लिए आइसोनियाजाइड के साथ में विटामिन B6 देखें। B6 मींस पाइरिडॉक्सिन्स। पाइरिडॉक्सिन हम लोग क्या करेंगे? आइसोनियाजाइड के साथ में हम लोग देंगे तो हम लोगों को पेरिफेरल न्यूरोपैथी क्या होगी? अवॉइड होगी। सेकंड वन इज ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन आल्सो शोस जेनेटिक वेरिएबिलिटी। ऑक्सीडेशन हम लोगों को क्या शो करेगा? जेनेटिक वेरिएबिलिटीज, जो हम लोगों के जीन्स है उनके अंदर हम लोगों को वेरिएशंस शो करेगा। एंड देयर आर इंडिविजुअल विद इंपेयर्ड ऑक्सीडेशन एंड विद नॉर्मल ऑक्सीडेशन। यहाँ पे जो हम लोगों का ऑक्सीडेशन होगा वो क्या होगा? इम्पेयर्ड होगा कंपेयर टू नॉर्मल ऑक्सीडेशन। एंड इम्पेयर्ड ऑक्सीडेशन वंस आर कॉल्ड एज पुअर मेटाबोलिज्म। अगर हम लोगों को ऑक्सीडेशन इम्पेयर्ड हो जाता है तो वो हम लोगों का क्या कॉज करेगा? पुअर मेटाबॉलिज्म, पुअर मेटाबोलाइजर। एंड दी वंस विद नॉर्मल आर कॉल्ड एक्सटेंसिव मेटाबोलाइजर्स। यहाँ पे हम लोगों को क्या है कि जो अगर इम्पेयर्ड ऑक्सीडेशन होता है तो कॉज करेगा क्या? पुअर मेटाबोलाइजर्स। एंड जो नॉर्मल मेटाबोलाइज ऑक्सीडेशन होता है वो हम लोगों का क्या होता है? एक्सटेंसिव मेटाबोलाइजर्स। थर्ड वन इज सक्सिनाइकोलिन हाइड्रोलाइसिस, इन विच सक्सिनाइकोलिन हाइड्रोलाइसिस
succinylcholine is hydrolyzed. सभी अपने माइक को म्यूट करके रखिए. Succinylcholine is hydrolyzed by pseudocholinesterase. Pseudocholinesterase यहाँ पे क्या है? As a enzyme है जो कि हम लोगों के succinylcholine का hydrolysis करेगा. In some individual, pseudocholinesterase is abnormal and does not metabolize succinylcholine rapidly. अगर हम लोगों को pseudocholinesterase कम है तो वो क्या है, हम लोगों का succinylcholine को मेटाबोलाइज रैपिडली नहीं कर पाएगा. इन सच केसेस ड्रग परसिस्ट इन ब्लड एंड कंटिन्यू टू प्रोड्यूस न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकेड फॉर सेवरल हावर्स. दिस रिजल्ट्स इन रेस्पिरेटरी पैरालिसिस कॉल्ड succinyl apnea. यहाँ पे अगर हम लोगों को succinylcholine प्रोड्यूस करता है न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकेज को, तो हम लोगों को कुछ घंटे बाद में क्या होगा, रेस्पिरेटरी पैरालिसिस कॉज हो जाएगा. इट्स मींस succinyl apnea. डू यू नो एपनिया? एनीवन कोई बता सकता है एपनिया क्या होता है? व्हाट इज एपनिया? एनीवन व्हाट इज एपनिया? एपनिया क्या होता है? यस यस, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग. अगर हम लोगों को डिफिकल्टी होती है ब्रीदिंग के अंदर, मींस एपनिया. यहाँ पे टू टर्म्स होती हैं, टैकीपेनिया एंड ब्रेडिपेनिया. अगर हम लोगों की ब्रीदिंग रेट बढ़ रही है, इट्स मींस टैकीपेनिया, एंड ब्रीदिंग रेट अगर हम लोगों की कम हो रही है, इट्स मींस ब्रेडिपेनिया. नेक्स्ट वन इज हेपेटिक डिजीज, हेपेटोसेलुलर डिसफंक्शंस एज इन सेवरल हेपेटोसेलुलर डिसफंक्शंस एज इन सेवरल हेपेटाइटिस और एडवांस क्रोसिस कैन रिड्यूस द क्लियरेंस ऑफ ड्रग लाइक फेनिटोइन, थियोफाइलिन एंड वारफेरिन. Do you know cirrhosis? Anyone कोई बता सकता है cirrhosis क्या होता है? What is cirrhosis? Yes or no? Hello? Yes? आप लोगों की आवाज ही नहीं आ रही अच्छे से. ओके, सिरोसिस लिवर डिजीज है, लिवर के ऊपर फैट का डिपोजिशन होता है. यस, इसकी वजह से लिवर फंक्शन करना बंद कर देता है. यस राइट, ये क्या है, हम लोगों की लिवर डिजीज है जो कि हम लोगों को किसकी वजह से होती है, कैन रिड्यूस द क्लियरेंस ऑफ ड्रग्स लाइक फेनिटोइन, थियोफाइलिन एंड वारफेरिन. फेनिटोइन, थियोफाइलिन एंड वारफेरिन का अगर हम लोगों का बॉडी से क्लियरेंस कम हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है, तो हम लोगों को क्या कॉज होगा, एडवांस सिरोसिस एंड हेपेटाइटिस, इन्फ्लेमेशन ऑफ लीवर और डैमेज द लीवर. जो हम लोगों की लीवर की सेल्स होती हैं, टिश्यूज होते हैं, वो क्या होंगे, डैमेज हो जाएंगे ड्यू टू द रिड्यूस द क्लियरेंस ऑफ ड्रग्स लाइक फेनिटोइन, थियोफाइलिन एंड वारफेरिन. नेक्स्ट वन, ए रिडक्शन इन hepatic blood flow, a reduction in hepatic blood flow as in heart failure can reduce the hepatic clearance of drugs that have an high extraction ratio, for example propranolol, morphine, pethidines. yahan pe propranolol, morphine and pethidine kya karenge, hum logo ke jo liver ko blood flow ho raha hai, hepatic blood flow hai, wo kya hoga, reduce ho jayega. and due to the reduction of hepatic blood flow cause the heart failure, जो कि हम लोगों को heart failure कर देगा, and reduce hepatic clearance. अगर heart failure हम लोगों को होता है, तो जो hepatic clearance है, वो reduce हो जाएगा due to the high extraction ratio of like propranolol, morphine and pethidine drugs. Next one,
reduced production of plasma proteins. Reduced production of plasma proteins like albumin. Anyone कोई बता सकता है? आप लोगों के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जीपेट के अकॉर्डिंग या कंपटीशन एग्जाम के अकॉर्डिंग मोस्टली ड्रग्स कौन सी प्रोटीन से बाउंड होती है? यस सर डिपेंड करता है ड्रग्स कौन से नेचर का है एसिडिक या बेसिक एसिडिक वो तो है ही उसके अलावा अगर हम लोग देखते हैं तो सबसे जो ज्यादा हम लोगों की ड्रग्स जो बाइंड होती है मैक्सिमम ड्रग्स जो बाइंड होती है वो हम लोगों की एल्बुमिन जो प्रोटीन होती है उससे हम लोगों को ड्रग बाइंड होती है अगर आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन आता है कि मैक्सिमम ड्रग्स आर बाउंड टू दी प्रोटीन अगर कौन सी ड्रग्स से मैक्सिमम ड्रग्स बाइंड होती है तो आप लोगों का आंसर होगा एल्बुमिन बाय द लीवर इन सिरोसिस कैन लीड्स टू रिड्यूस प्रोटीन बाइंडिंग ऑफ ड्रग्स अगर हम लोगों को सिरोसिस कॉज होता है तो उसकी वजह से हम लोगों को क्या होगा कि जो ड्रग्स की बाइंडिंग है जो ड्रग्स बाउंड होती है प्रोटीन बाइंडिंग क्या होगी रिड्यूस हो जाएंगी एंड देन हेपेटिक कंजेशन एंड रिड्यूस्ड लीवर ब्लड फ्लो में इंपेयर द मेटाबॉलिज्म ऑफ सम ड्रग्स लाइक लिडोकेन अगर हम लोगों को सिरोसिस या हेपेटाइटिस कॉज होता है तो क्या होगा लीवर को ब्लड का फ्लो रिड्यूस हो जाएगा कम हो जाएगा एंड इंपेयर्ड द मेटाबॉलिज्म ऑफ सम ड्रग्स जो कि किसी भी ड्रग के मेटाबॉलिज्म को क्या करेगा अफेक्ट करेगा इंपेयर्ड करेगा लाइक लिडोकेन जो ड्रग है उसके मेटाबॉलिज्म को क्या करेगा इंपेयर्ड करेगा नेक्स्ट वन इज रीनल डिजीज इफ ए ड्रग और एक्टिव मेटाबोलाइट्स इज एक्सक्रेटेड बाय ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन यहाँ पे जो हम लोगों की ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन और ट्यूबुलर सीक्रेशंस इट विल अक्यूमुलेट इन रीनल इनसफिशिएंसी एंड टॉक्सिसिटी विल अकर्स अगर कोई भी ड्रग का एक्टिव मेटाबोलाइट एक्सक्रेट होता है कहाँ से एक्सक्रेटेड बाय द ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन अगर ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन के थ्रू हम लोगों का कोई भी एक्टिव मेटाबोलाइट होता है ड्रग का वो फिल्ट्रेट होता है एंड ट्यूबुलर सीक्रेशन से तो इट विल अक्यूमुलेट इन रीनल इनसफिशियंसी वो क्या कॉज करेगा रीनल इनसफिशियंसी एंड टॉक्सिसिटी रीनल टॉक्सिसिटी करेगा हम लोगों को एंड रीनल इनसफिशियंसी कॉज करेगा देन पुअर रीनल परफ्यूजन मे रिजल्ट इन रिड्यूस रीनल इलिमिनेशन यहाँ पे रीनल इनसफिशियंसी एंड टॉक्सिसिटी की वजह से हम लोगों को क्या होगा जो रीनल परफ्यूजन है वो पुअर हो जाएगा एंड मे रिजल्ट इन रिड्यूस रीनल इलिमिनेशन जो एक किडनी हम लोगों की किसी भी चीज को एलिमिनेट करती है वो क्या होगी कम हो जाएगी लाइक एग्जाम्पल प्रोकेनामाइड जो ड्रग होती है वो हम लोगों को क्या करती है रीनल परफ्यूजन को पुअर करती है एंड रिड्यूस रीनल एलिमिनेशन नेक्स्ट वन इज कार्डियक डिजीज कार्डियक फेलियर पर्टिकुलरली कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर कार्डियक डिजीज के अंदर पर्टिकुलरली हम लोगों को कौन सा होता है कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर कैन अल्टर द फार्माकोकाइनेटिक प्रॉपर्टीज ऑफ ड्रग्स बाय सेवरल मैकेनिज्म कई जो ड्रग्स होती है उनकी फार्माकोकाइनेटिक प्रॉपर्टीज की ड्रग्स की वजह से क्या होता है हम लोगों को कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर देखने को मिलता है एंड इम्पेयर्ड एब्जॉर्प्शन ड्यू टू इंटेस्टाइनल म्यूकोसा एडिमा इंटेस्टाइनल म्यूकोसल एडिमा जो हम लोगों का एब्जॉर्प्शन इंपेयर्ड होगा वो किस वजह से होगा ड्यू टू दी इंटेस्टाइनल म्यूकोसल एडिमा जो हम लोगों के म्यूकोसा के इंटेस्टाइन के अंदर जो म्यूकोसा होगा जो म्यूकोसा रिलीज होता है उसका क्या हो जाएगा अक्यूमुलेशन हो जाएगा एडिमा मीन्स अक्यूमुलेशन ऑफ म्यूकस इन इंटेस्टाइन तो वो क्या कॉज करेगा इम्पेयर्ड एब्जॉर्प्शन किसी भी ड्रग के एब्जॉर्प्शन को क्या करेगा इम्पेयर्ड करेगा बिकॉज ड्रग्स कहां पे जाके एब्जॉर्ब होती है हम लोगों की इंटेस्टाइन के अंदर एनीवन कोई बता सकता है इंटेस्टाइन के अंदर हम लोगों की एसिडिक ड्रग्स एब्जॉर्ब होती है या फिर बेसिक ड्रग्स एब्जॉर्ब होती है यस और एसिडिक स्टमक में यस
Next one, poor splenic circulations. Poor splenic circulation can alter the efficiency of some oral diuretics such as furosemide. Furosemide क्या वो करेगी हम लोगों की जो oral diuretics होती है वो हम लोगों के splenic circulation को क्या करेगी poor कर देगी. And reduction in the apparent volume of distributions and some cardioactive agents, example procainamide, lidocaine and quinidine. Anyone कोई बता सकता है procainamide, lidocaine and quinidines कौन सी कैटेगरी की ड्रग्स हैं? Quinidine anti-malarial and lidocaine local anesthesia. वो तो है पर यहाँ पे हम लोगों की जो कार्डियो एक्टिव ड्रग्स के तौर पे हम लोग इनको यूज ले रहे हैं तो ये हम लोगों की एंटी एंजाइनल ड्रग्स हैं, एंटी एरिथमिया ड्रग्स हैं, एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स हैं. किसके अंदर आती है ये तो अलग अलग तो हम लोगों को पता है कि ये एनेस्थेसिया में यूज होती है, एंटी मलेरियल ड्रग्स है. पर यहाँ पे जो हम लोगों के कार्डियो एक्टिव ड्रग्स के तौर पे यूज हो रही है ये तीनों हम लोगों की एंटी अरिथमियल ड्रग्स हैं जो कि हम लोगों की अरिथमियास के अंदर यूज होती है. इससे आगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे. मैं आप लोगों की अटेंडेंस ले लेता हूँ. अहमद यस सर.